So, Prabhuji, is this a nature's way of telling mankind that human is just a guest on this planet Earth and it should put brakes on its never-ending lust for power and control and better behave itself? That's true. So इसलिए so that way sometimes we become so much hungry for power that we think like we are to lord it over the nature, but we cannot lord it over mother because nature is actually mother who is supplying us everything. So कहीं ना कहीं वो हॉट देना जरूरी होता है. हालांकि प्रकृति सब कुछ दे रही है हमें. लेकिन महाभारत comes very interesting story of पुनरा मूषिका भव. एक चूहा था, वो गया ऋषि मुनि के पास क्योंकि उनके आश्रम में और भी कई जानवर आया करते थे. तो उस चूहे ने कहा कि ना ये बिल्ली है ना अक्सर मेरे शिकार की फिराक में रहती है, मैं क्या करूं, तो आपने मुझको बिल्ली बना दो. तो संत ऋषि ने क्या किया, अपनी शक्ति से उनको बिल्ली बना दिया. और जब बिल्ली बन गई तो कुत्ता उनके पीछे पड़े रहता था. तो उसने जाकर के ऋषि मुनि से कहा कि ना मुझको कुत्ता बना दो, कुत्ता मेरे पीछे पड़ा रहता. तो ऋषि मुनि ने अपनी ताकत से, अपनी शक्ति से उस बिल्ली को कुत्ता बना दिया. अब कुत्ता बना दिया तो अब कुत्ते को खाने के लिए शेर पीछे पड़ा रहता था. तो फिर उसने कहा कि नहीं नहीं आप मुझको ना शेर बना दीजिए, ये शेर मेरे पीछे पड़ा रहता है, तो मैं कुत्ता हूं तो मुझे खा जाएगा ये. तो फिर ऋषि मुनि ने अपनी ताकत से क्या किया, उसको शेर बना दिया. शेर बना दिया तो उसने कहा अरे शेर बन गया, मुझे कुछ तो खाना है, इस ऋषि मुनि को खा जाता हूं. तो जैसे ही वो ऋषि मुनि को देख करके घुराया, तो ऋषि मुनि ने कहा बेटा वापस चूहा बन जा, पुनरा मूषिका भवा. सो समवेयर इस प्रकृति ने हमको इतना कुछ दिया है. गॉड इज गिविंग अस सो मच, बट वी आर सो थैंकलेस एंड सो मच सेल्फिश, सो मच इगोइस्टिक. तो इसीलिए नेचर ने कहा ओके पुनरा मूषिका भवा. तो आज हम देखते हैं कि सड़कों पे मोर नजर आ रहे हैं, कुछ सड़कों में इवन आई सॉ डियर्स. मतलब दिल्ली की सड़क पे डियर, अरे कमाल की बात है. पर ऐसा इसलिए पाया, उन्होंने कहा अच्छा अभी इंसान, अभी लोग अंदर लॉकडाउन, अब हम लोग थोड़ा बाहर घूम सकते हैं. सो दैट इज नेचर हैज डन दिस बिकॉज दे आल्सो हैव द राइट्स. जो जानवर हैं, जानवरों को भी उतना ही हक है, और जो प्रकृति है उसने अपना क्लीन किया. लाइक आई सॉ वन फोटोग्राफ ऑफ हरिद्वार फ्रॉम हर की पौड़ी. हर की पौड़ी वहां से ऊपर से इट वाज एन ओवरव्यू फोटो ऑफ गैंजेस. गैंजेस इज एज क्लियर एज इफ इट्स अ थिक ग्लास, और उसमें बॉटम तक नजर आ रहा है. So it has become clean so very much. So इसीलिए so that is प्रकृति ने हमको ये सिखाया है पुनरा मूषिका भवा. बहुत हीरोपंती हो गई, थोड़ा सा विनम्रता लेकर के आओ अपने अंदर. So that is lust for power has to be corrected actually. We should not have lust, we should have love actually. And love is driven by service. So कहीं ना कहीं हम भगवान के प्रति thank you नहीं कर पाए. भगवान को भी didn't have the sense of gratitude. The attitude of gratitude was not there. So sometimes some of the lessons are to be learned in a hard way. So this was one of the lessons we have learned in a hard way, although. But yes, lesson has to be learned. What to do? सीखना तो है ही, जरूरी है. So that phase, yes, lust for power has to be diffused, and this coronavirus pandemic was a way to diffuse the madness for power, the lust for power.